يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ آمَنُوا إِنَّ أَرْضِي وَاسِعَةٌ فَإِيَّايَ فَاعْبُدُونِ كُلُّ نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ زِندَگِي خَتَم نہیں ہوتی ہے, मौत से हमेशा की जिंदगी शुरू होती है और उसी जिंदगी के बारे में हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والسيد المرسلين نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويذل الله الظالمين حاضرین گرامی موت کے بعد کیا ہوگا اور برزخی زندگی کے حالات کے تعلق سے بات چل رہی ہے اس سلسلہ وار دروس میں گزشتہ دروس میں ہم نے یہ معلوم کیے کہ قبر کی حقیقت کیا ہے کیونکہ مرنے کے بعد انسان کو قبر میں جانا ہوتا ہے پھر اس کے بعد برزخی زندگی اور عالم برزخ کا آغاز ہوتا ہے قبر سے تو قبر کی حقیقت کے تعلق سے ہم نے معلوم کیے اس کے احوال معلوم کیے قبر میں جب انسان کو دفن کیا جاتا ہے قبر آخرت کی پہلی منزل ہے وہاں جو کامیاب تو سارے منازل میں مراحل میں کامیاب ہو جائے گا اور قبر میں کامیاب ہونے کے لیے تین سوالات کے جوابات دینا ہے یہ تین سوالات بڑے اہم ہیں اور دنیا کا یہ بہت ہی آسان امتحان ہے یعنی سوال سے بھی جواب چھوٹا ہے سوال سے بھی جواب چھوٹا ہے اور سوالات پہلے سے ہی بتا دیے گئے یعنی کوشچنز آؤٹ ہے اور پریپریشن کے لیے تیاری کے لیے ساری زندگی ملی ہوئی ہے اور پھر بھی کوئی اس میں فیل ہو جائے تو وہ بڑا بدنصیب ہوگا کہ نہیں ہوگا کتنے آسان سا امتحان سوالات پہلے سے ہی پتا اتنا لمبا وقت ملا تیاری کے لیے پھر بھی تو ناکام ہو گیا تو بڑا بدنصیب ہے سوالات بہت آسان ہیں جوابات اس سے بھی آسان ہیں من ربک سوال تو تھوڑا بڑا لگ رہا ہے کہ تمہارا رب کون ہے جواب بہت آسان ہے ایک لفظ ہے اللہ ما دینک تمہارا دین کیا ہے جواب بہت آسان ہے کہ اسلام من نبیک تمہارے نبی کون ہے بہت آسان جواب ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم لیکن یہ ایسا امتحان ہے اس کو رٹا مارنے سے کچھ ہوگا نہیں ہے بائیہٹ کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے اس کے لیے پریکٹیکلی ہونا چاہیے تھیوری کے ساتھ ساتھ پریکٹیکلی زندگی میں اس کو نافذ کرنا ہے تب جا کے فائدہ ہوگا میں نے آپ کے سامنے سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 27 پڑھی ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ قول ثابت کے ذریعے سے ایمان والوں کو قبر میں ثابت قدم رکھے گا یعنی سوالات میں ثابت قدم رکھے گا اور ظالموں کو گمراہ کر دے گا تو قبر کے سوالات میں کامیاب ہونے کے لیے سب سے پہلی شرط ہے ایمان صحیح ہو عقیدہ صحیح ہو توحید پرست ہو شرک بدعت و خرافات سے دور ہو
और ये जो तीन सवालात हैं इन्हीं को उसूले सलासा कहा जाता है, जो आपने थ्री फंडामेंटल्स, जो इस्लाम के थ्री फंडामेंटल्स हैं यही है। फिर इसी तरह से दीन के तीन उसूल यही है, दीन के उसूल व मरातिब यही हैं, सारे अकायद का खुलासा यही है, इस्लाम के जो बिलीव है, फेथ है, सब का खुलासा यही तीन सवालात हैं। मैं ये तीन सवालात की तशरीह तीन घंटे में भी नहीं कर सकता हूं, तीन घंटा भी नाकाफी है, तो आपको मैं 15-20 मिनट में क्या बताऊं। आइए मैं आपको सिर्फ उसका एक तरीका बता देता हूं, आगे आप पर यह जिम्मेदारी आयद होती है। एक मुसलमान पर सबसे पहला वाजिब जो आयद होता है इन तीन उसूलों का जानना। फिर से सुनिए, एक मुसलमान पर सबसे पहला वाजिब जो आयद होता है इन तीन उसूलों का जानना, उन पर अमल पैरा होना, यही पहला वाजिब है दुनिया में। और आखिरत का पहला मुकाम है, पहली मंजिल कब्र में भी यही पहला सवाल है। दुनिया और आखिरत की कामयाबी का दारोमदार इन्हीं तीन सवालात पे हैं। और मैं आपको, चूंकि आप लोग अंग्रेजी तबके से हैं, साइंस के बैकग्राउंड से हैं, इन तीन सवालात को आपके अंदाज में समझाता हूं। पहला सवाल क्या है? मन रब बुक, तुम्हारा रब कौन है? यह है बिलीव फेथ। ये क्या है? बिलीव और फेथ, जिसको डॉक्ट्रिन भी कहते हैं, ये बिलीव फेथ हैं। दूसरा है मां दीनुक, तुम्हारा दीन क्या है? ये असल में मेथोडोलॉजी है। ये क्या है? मेथोडोलॉजी, यानी आपने रब किसको माना, आपके बिलीव और फेथ क्या है, किस पे है, और जिस पे आपने ईमान रखा है उस रब का जो तरीका है, मेथड क्या है, मेथोडोलॉजी यही है, मेथड यही है इस्लाम, है ना, इस्लाम ये मेथोडोलॉजी, ठीक है। तीसरा है तुम्हारे नबी कौन है? तो जवाब है हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ये क्या है? आइडियोलॉजी, बस समझ में आ रही, आइडियोलॉजी है ये, यानी आपने जिंदगी भर आइडियल किसको माना, किसके उसवा और कुदवे पे चला, नमूना तुमने किसको माना, रोल मॉडल तुमने किसको करार दिया, अल्लाह रब है, ये बिलीव फेथ हुआ, रब ने जो बताया है उसके मुताबिक जिंदगी गुजारना, ये है मेथोडोलॉजी, वो इस्लाम है, और इस्लाम पर अमल करने के लिए तुमने आइडियल किसको माना, ये आइडियोलॉजी है। बस समझ आ रही है, शायद आप इस अंदाज में कभी सोचे होंगे या कभी सुने होंगे इस अंदाज में कि ये क्या है, यही तो सारा खुलासा है, और कुछ है इस्लाम में? अल्लाह को रब मानने के बाद अल्लाह की इबादत करना है, और इबादत का तरीका यही इस्लाम है, सारा इस्लाम। दीन क्या है? दीन व तौहीद, दीन व इस्लाम है। इन दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, दीन दीन इस्लाम है, और इस्लाम अल्लाह का बनाया हुआ निजाम है, उस इस्लाम पे अमल कैसे करना, नबी ने जैसे बताया है, नबी ने जैसे बताया है। इसीलिए शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमहुल्ला फरमाते हैं, जिस इंसान को दो सवालात के जवाबात मालूम हो गए वो सारे दीन इस्लाम का खुलासा क्यों हासिल कर लिया। पहला सवाल इबादत किसकी, तो जवाब है इबादत अल्लाह की, और दूसरा सवाल इबादत कैसी, इबादत कैसी, तो इबादत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी। इबादत तो आप कर रहे हैं मगर नबी का तरीका नहीं है, तो याद रखिए उस इबादत में फायदा होगा। नबी ने फरमाया, वो जो तीन सहाबा इकराम आए थे और उनमें से एक ने नमाज पढ़ने का इरादा किया, रात भर इबादत करूंगा, दूसरे ने कहा कि मैं हमेशा रोजा रखूंगा, तीसरे ने कहा मैं शादी नहीं करूंगा। नबी ने क्या फरमाया? फमन रगिबा अन सुन्नती फलैसा मिन्नी, जो मेरे तरीके से हट के नमाज पढ़ेगा, मेरे तरीके से हट के रोजा रखेगा, मेरे तरीके से हट के दावत तबलीग का काम करेगा, वो मुझ में से नहीं है, वो काबिले कबूल होने वाला नहीं है। तो हमें आइडियल जो मानना है नबी को मानना है। अब आइए, ये जो तीन सवालात हैं, पहला सवाल तुम्हारा रब कौन है? अब रब कौन होता है, रब कौन होता है, पहले आपके दिलो दिमाग में यह बात आना चाहिए, रब
रब की डेफिनेशन याद रखी इस्लामी एतबार से, जिसके पास तीन क्वालिटीज हो वो रब होता है, एक खालिक, दूसरा है मालिक, तीसरा है मुदब्बिर कायनात। आपकी जबान में समझाता हूं, खालिक यानी द क्रिएटर, हर चीज का खालिक, हर चीज का खालिक, पैदा करने वाला, हर चीज का हकीकी पैदा करने वाला। आसमान का बनाने वाला कौन है, जमीन का बनाने वाला कौन है, सितारे, सैयारे, चांद, सूरज, इन सब का बनाने वाला कौन है, है कोई अल्लाह के सिवा? वो माबूदा ने बातिला गायरों ने जिनको माबूद बनाया, क्या वो भी हैं? नहीं है। जो हर चीज का खालिक हो, हर चीज का मालिक हो, जिंदगी और मौत का मालिक कौन है, है कोई? जिंदगी का मालिक, सारे कायनात का मालिक कौन है, जमीन और आसमान के मालिक कौन है, सूरज किसके कहने पर किसकी इजाजत से तुलू होता, गुरूब होता है, सारी दुनिया की टेक्नोलॉजी झोंक दो और कहो कि सूरज को एक घंटा ताखिर से हम डुबाना चाहते, कर सकते? नहीं। तीसरा है मालिक, द ओनर, द क्रिएटर, द ओनर। उसके बाद तीसरा है मुदब्बिर कायनात, यानी सारी कायनात का निजाम और सिस्टम ऑपरेट करने वाला, सारी कायनात के निजाम और सिस्टम को ऑपरेट करने वाला। कौन ऑपरेट कर रहा है? सूरज को तुलू कौन कर रहा है? गुरूब कौन कर रहा है? ये बारिश, धूप, गर्मी, सर्दी, हवाएं और मुख्तलिफ तरह के मौसमों की तब्दीलियां कौन कर रहा है? बोले अल्लाह, है ना? तो रब अल्लाह ही होगा। इसीलिए अल्लाह ने कुरान मजीद के पहली आयत में सारी बातों को बयान कर दिया, फरमाया अल्हम्दु लिल्लाही, तमाम तारीफ इबादत और बंदगियां लिल्लाही, अल्लाह के लिए। क्यों अल्लाह के लिए? अल्लाह कौन है? रब्बिल आलमीन, जो जहानों का रब है। इस आयत को उल्टा समझे, रब्बिल आलमीन जहानों का जो रब है वो कौन है? लिल्लाही अल्लाह है। जब अल्लाह जहानों का रब है, अल्हम्दु तमाम तारीफ इबादत और बंदगी उसी के होनी चाहिए। बस समझ रहे, कितने सिंपल है और सारा खुलासा है इसके अंदर। रब कौन होता है इस्लामी एतबार से? रब वो है जो अल-हय्युल क़य्यूम, आयतुल कुर्सी पढ़ें, जो हमेशा जिंदा हो, कभी मौत ना आए, वो रब होता है। जिसको मौत आ जाए, मरना हो, वो रब नहीं हो सकता है। लम यलिद व लम यूलद, जो जन्म ना लिया है ना जन्म दिया है, वो रब होता है। जो जन्म लिया है और जन्म देता है, जिसको खाने पीने की जरूरत है, कजाए हाजत की जरूरत है, वो रब नहीं हो सकता है। अल अहद, जो यूनिक हो, उसकी तरह कोई ना हो। वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अस्समद, जो बेनियाज हो, हर एक उसका मोहताज, वो किसी का मोहताज ना हो, न खाने पीने के मोहताज, न पहनने ओढ़ने के मोहताज, न कजाए हाजत के मोहताज, न किसी चीज को करने के लिए मोहताज। अल्लाह कहे कुन, हो जा, बस हो जाए। है कोई ऐसा अल्लाह के सिवा? रब वो होता है, रब वो होता है जिसको जर्रे जर्रे पुरजे पुरजे का इल्म हो। अंधेरी रात में काले पत्थर पर काली चींटी चलकर जाए, अल्लाह को उसकी पैर का आहट का भी इल्म होता है। अल्लाह अलीम बिदात सुदूर है, अल्लाह दिलों की हालतों को जानने वाला है। और अल्लाह अकबर, दुनिया के किसी भी चप्पे में, कोने में दरख्त का पत्ता गिरता है, अल्लाह को उसका इल्म होता है। अल्लाह अकबर, ऐसा कोई इल्म रखने वाला है? खालिक मालिक कौन होता है? जो राजिक और पालनहार होता है वो रब होता है। राजिक कौन होता है? जिसको पता हो कि कौन क्या खाना है, किसको क्या चाहिए। समंदर के तह में गिजा कौन पहुंचाता है? रेगिस्तान के बीचों बीच में गिजा कौन देता है? पहाड़ों की चोटी पे कौन गिजा देता है? पत्थरों के अंदर गिजा कौन पहुंचाता है? अल्लाह अकबर, कि अल्लाह के सिवा कोई और नहीं है। कितनी मखलूकात हैं, सितारों से आगे जहां और भी हैं, उन सब को अल्लाह ताला खिलाता पिलाता तदबीर तशरीफ करता है, वही रब होता है, वही रब होता है। रब वो हो नहीं सकता जिसको पता ना चले कि कौन सी चीज किस काम की है, जिसको वो आलिमुल गैबी व शहादा, हर चीज का इल्म रखने वाला हो, वही रब होता है। बहरहाल बात बहुत दूर तक जा सकती। मैंने कहा ना कि ये तीन घंटे की भी बात नहीं है कि रब कौन होता है। रब जो खालिक मालिक मुदब्बिर कायनात, सारी दुनिया के निजाम और सिस्टम चलाने वाला, वो रब होता है।
और ये तसव्वुर लेके जब हम दुनिया में चलेंगे तब जाकर वहां जवाब दे पाएंगे। दूसरा सवाल है, मां दीन, तुम्हारा दीन क्या है, मतलब जिंदगी भर तुमने किसको माना है, मेथड किसको फॉलो किया, तरीका कौन सा तुमने अपनाया है। अगर इस्लाम का तरीका है तो ठीक है, और अगर इस्लाम का तरीका नहीं, काबिले कबूल नहीं है, और इस्लाम पर अमल करने के लिए मन नबी युग तुम्हारे रोल मॉडल कौन है। अगर हमने नबी को रोल मॉडल बनाया, इस्लाम के तरीके पर चला, तो वहां जाकर कामयाब हो सकते हैं। इसीलिए नबी ने फरमाया, जो इंसान ये पढ़ता है शाम के वक्त में, ये सुबह शाम का भी तस्किरा है, मन रदिया बिल्लाहि रब्बा व बिल इस्लामी दीना व बि मुहम्मदिन नबिया व रसूला ज़ाक तअमल ईमान, वो ईमान के मिठास को पा लिया और आखिरत के फितने से महफूज हो जाएगा। जो इंसान इन तीन बातों पर राजी हो गया, अल्लाह को रब मान के राजी है, नबी को रसूल मान के राजी है यानी उनको आइडियल मान के राजी है, इस्लाम को मेथोडोलॉजी मानकर राजी है। और राजी कब होता है इंसान, औलाद की जरूरत पड़ी, अल्लाह के सिवा किसी और के पास नहीं गया, अगर नहीं बीमारी के शिफा के लिए, औलाद के लिए, दौलत पूछने के लिए गैरुल्ला के दर पे जाके नजराने पेश किया तो कहां अल्लाह को रब मान के राजी हुआ, नहीं हुआ। नबी का तौर तरीका हमने अपनाया नहीं, राजी हुई है नबी पर, इस्लाम को हमने फॉलो नहीं किया, राजी हुई है, तो फायदा नहीं होगा। इन तीन सवालात कर लेने के बाद जो मोमिन होगा उसको पूछा जाएगा एक चौथा सवाल है, ये तीन सवाल छोड़ के चौथा सवाल होगा कि तुम्हें इन सवालात के जवाब कैसे मालूम हुए, तो वो कहेगा कि मैंने कुरान पढ़ा सो मैंने जवाब दे दिया, कुरान पढ़ा, हदीस पढ़ा, नबी की तस्दीक की तो मैंने जवाब दे दिया। तो फरिश्ते कहेंगे हां तू इसी पर जिंदा रहा, अलैहा इश्ता व अलैहा मित्ता व अलैहि तुबअथ, तू इसी पर मरा, इसी पर जिया, इसी पे मरा, इसी पे तुझे उठाया जाएगा। और जो जवाब नहीं देगा उससे पूछा जाएगा मन रब्बुक मा दीनुक मन नबीयुक, वो कहेगा हा हा ला अदरी, हा हा ला अदरी, हदीस का अल्फाज है, तशरीह में उलामा लिखते हैं कअन्नहु यतज़क्करु शैयन वलम यद्दक्किर, कुछ याद करने की कोशिश करेगा। उसको मैं आपको बॉडी लैंग्वेज से समझाता हूं, और ये आपको मतलब यहां की दक्षिणी जबान में समझाता हूं, जल्दी समझ में आएगा, बहुत जल्दी समझ में आएगा। हां हमारे एक उस्ताद मोहतरम तो कहते हैं भाई दक्षिणी जबान बहुत जामे जबान है, जल्दी समझा सकते हैं, कैसे, ज्यादा अल्फाज की जरूरत नहीं, एक लफ्ज से बोल सकते हैं। कैसे, अगर आपको फसीह जबान में बोलना हो तो लाल है, उससे ज्यादा लाल है, उससे ज्यादा लाल है, और लाल है, बहुत लाल है, और सबसे ज्यादा लाल है, दक्षिणी में बोलना लाल है, लाल है, और समझ लॉल है ना, यानी उसी को आप ऐसा बोलेंगे तो समझ लीजिए शॉर्ट में ही हो जाएगा। हाँ तो बहरहाल एक दरमियान ने बता दिया, अब देखिए दक्षिणी में मैं समझाता हूं इस चीज को, वो याद करने की कोशिश करेगा, याद नहीं आएगा, क्या हो कौन की बोलते थे ना, हो याद नहीं आ रहा बा, ये है हकीकी माने में, हा हा ला अदरी, हा हा ला अदरी, हो कौन की बोलते थे ना बा, हो याद नहीं आ रहा। दुनिया में कोई बोलते थे, समझाते थे हमें कि हाँ ये पढ़ो, ये करो, ये देखो, कुरान हदीस पढ़ो, दूसरों का तरीका छोड़ो, आइमा का तरीका छोड़ो, बुजुर्गों का तरीका छोड़ो, अल्लाह उसके रसूल के तरीके को अपनाओ, दुनिया में कोई कहते थे, लेकिन याद नहीं आ रहा। कुछ याद करने की कोशिश करेगा लेकिन याद नहीं आएगा, कअन्नहु यतदक्करु शैयन वलम यद्दक्किर, याद नहीं आएगा। फरिश्ते उसको मारेंगे, पीटेंगे और कहेंगे तूने ला तलैता वला दरैता, ना कुरान की तिलावत की, ना कुरान समझा, कुरान हदीस पढ़ा होता, समझा होता तो आज तेरा यह हशर ना होता। हम क्या कहते हैं, हमने बैयत किया फुला के हाथ पे, वो हमें पार करवा लेंगे, चिट्ठी लिख के सर्टिफिकेट देते सीने पे, ये पार करवा लेंगे, कोई पार करने वाला नहीं है, अगर तूने पढ़ा तूने समझा तो तू ही नजात पाएगा। लिहाजा अभी भी वक्त है, कोई किसी को बचाएगा नहीं, वहां बचाएगा आपका खुद का अमल, आपको खुद पढ़ना है, जो पढ़ेगा कुरान हदीस वही नजात पाएगा, जो नहीं पढ़ा तकलीद करेगा नजात पाएगा,
नहीं पाएगा, तकलीफ करने वाला गया वहां पर बर्बाद होगा। इसलिए याद रखिए मेरे भाइयों, मैं आपको शॉर्ट में चीजें समझा दिया, इसमें आपको डेप्थ पढ़ना है क्योंकि यही सारे इस्लाम का खुलासा है। दुआ रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबरक तआला हमें और आपको कब्र के सवालात में साबित कदमी अता फरमा के कामयाब बनाए। आमीन। सुभानकल्लाहुम्मा हम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सल्लल्लाहु नबीना मुहम्मद।